नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल तन मन धन में। दोस्तों आज मैं बताऊंगा आपको डाबर हनी टच के बारे में। अभी सर्दियों का सीजन स्टार्ट हो गया है और इन दिनों खांसी की समस्या काफ़ी बढ़ जाती है। बच्चे हों या बड़े हों, सभी को खांसी और गले में कुछ ना कुछ तकलीफ हो ही जाती है। तो इन सभी तकलीफ़ों को दूर करने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं डाबर हनी टच कफ सिरप, जो खांसी से बहुत ही जल्दी आराम दिलाती है। और ये साबित हो चुका है, ये क्लिनिकली प्रूवन है कि इस फार्मूले से खांसी बहुत ही जल्दी खत्म हो जाएगी। ये दवा पूरी तरह आयुर्वेद पर आधारित है और जिसे बच्चे और बड़े दोनों ही सेवन कर सकते हैं। और इसके सभी घटक तत्व गले और खांसी में तुरंत ही राहत प्रदान करते हैं। साथ ही ये हमारी इम्यूनिटी को इम्प्रूव करती है, जिससे गले से संबंधित कोई भी रोग हमें हो नहीं पाता। दोस्तों अब इसे मैं खोल के भी बता देता हूँ। ओपन करते हैं इसे और देखते हैं अंदर से कौन सा पैकिंग क्या किया गया है। तो ये एक कांच की बोतल है दोस्तों, तो थोड़ा सावधानी से इसे रखना पड़ता है और थोड़ा वजन भी होगा इसमें। इस दवा में शहद, तुलसी, मुलेठी, यष्टिमधु और कंटाकरी जैसे आयुर्वेदिक घटक तत्व हैं, उनसे इसे बनाया गया है। और इस दवा में अल्कोहल नहीं है, जिसके कारण हमें नींद नहीं आएगी जब भी हम इसका सेवन करेंगे। बाकी दवाओं की तुलना में ये बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि इसमें अल्कोहल नहीं है, जिससे हमें उबकाई और नींद की समस्या नहीं होती। ये दवा गले की खराश हुआ, गले में खसखस की आवाज़ है, घर घर की आवाज़ है और सांस लेने में अगर दिक्कत है तो उन सभी से ये राहत दिलाती है। अगर नाक बह रहा है, नाक से पानी आ रहा है, तो उसके अंदर भी काफ़ी ये आराम पहुंचा देगी। दोस्तों इसका सेवन कैसे करना है वो भी जान लीजिए। बच्चों को देना है 1 चम्मच सुबह और शाम। इसके अलावा बड़े हैं तो 2 चम्मच ले सकते हैं, दिन में 2 या 3 बार लीजिए। ये दवा सभी प्रकार की खांसी में आराम देती है, चाहे वो सूखी खांसी या फिर हो बलगम वाली खांसी। वैसे तो इस दवा के सभी इंग्रेडिएंट्स सेफ हैं, लेकिन इस दवा की लाइफ बढ़ाने के लिए इसमें पैराबीन का भी यूज किया गया है। वैसे पैराबीन को स्वास्थ्य के लिए सही नहीं माना जाता, फिर भी अनेक दवाइयों में, कॉस्मेटिक में और बड़े-बड़े ब्रांड्स के जो च्यवनप्राश होते हैं, उनके अंदर भी पैराबीन्स का यूज किया जाता है। तो मेरा तो ये मानना था, अगर इस पैराबीन्स को आप निकाल देते तो भी ये काफ़ी अच्छा वर्क करती। खाली इस दवा की लाइफ को बढ़ाने के लिए पैराबीन्स का यूज किया गया है। वैसे ये 82 रुपीज़ में आपको मिल जाती है और ये 3 साल तक ख़राब नहीं होती है। 2018 में बनी है ये और 2021 तक ये ख़राब नहीं होगी। वैसे ये प्रोडक्ट काफ़ी असरदार है, कुदरती है और बहुत लोगों को इसका फ़ायदा मिला है। दोस्तों आपको एक नुस्खा भी बता देता हूँ, बड़ा ही सिंपल है और 2 बार इसको आपको ट्राई करना है और आपकी खांसी में आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिल जाएगा। अगर कोई दवा ले रहे हैं वो भी आप चालू रखिए, साथ में ये भी कर लीजिए। आपको करना है 1 गिलास दूध गरम, आधा चम्मच हल्दी लीजिए और 1 टुकड़ा अदरक का कूट के उसके अंदर डाल दीजिए और अच्छे से गर्म करें और उसे गर्मा गर्म ही पीना है। ऐसा आपको 2 बार करना है। 2 बार करने के बाद आपके 90% तक आपको अपनी खांसी में रिलीफ मिल जाएगा, गले में जो भी समस्या है उससे रिलीफ मिल जाएगा। दोस्तों इसे आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैंने भी इस नुस्खे को खुद ट्राई करके देखा है और काफ़ी रिलीफ हमें मिला है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो इस हनी टच कफ सिरप का। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। अपना कीमती समय देने हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।